ये है वन ऑफ द बेस्ट ANC ट्रू वायरलेस ईयरबड्स दैट इज नॉइस बड्स VS103 Pro ट्रू वायरलेस ईयरबड्स। इसमें आपको एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन फीचर मिलने वाला है। अप टू 25 डेसिबल्स तक ये बैकग्राउंड की नॉइस कैंसिल करता है। मैंने पर्सनली मेट्रो में ट्राई किया हुआ है, इतना शोर कम हो जाता है, बैकग्राउंड में पता ही नहीं चलता कोई कुछ बोल रहा है। तो आप आराम से आप गाने सुन सकते हैं, मूवीज देख सकते हैं विदाउट एनी इंटरप्शन। इसमें आपको अप टू 40 आवर्स तक का प्ले टाइम मिल जाएगा, बिना रुके आप गाने और मूवीज देख सकते हो। और कभी बैटरी डाउन भी हो जाती है तो इसमें आपको इंस्टा चार्जिंग का फीचर दिया गया है। 10 मिनट चार्ज करके आप 150 मिनट्स तक का प्ले टाइम ले सकते हैं, एक्टिविटीज एंजॉय कर सकते हैं। क्वाड माइक का सेटअप मिलेगा विद एनवायरमेंटल नॉइस कैंसिलेशन फीचर फॉर क्रिस्टल क्लियर कॉलिंग। डेडिकेटेड आपको गेमिंग मोड मिल जाएगा, गेम्स आप खेल सकते हैं बिना किसी लैग के। 10 mm के डायनेमिक ड्राइवर्स है फॉर बैलेंस एंड पंची साउंड इफेक्ट्स। फिर किस बात का वेट है, अभी जाके स्पेशल ऑफर्स चेकआउट करो gonoise.com पर।